अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुशामदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल फ़ज़ल अमीन ऑटो में। आज फ़ॉल्ट क्लियर करेंगे टोयोटा प्रीमो और स्टार्टिंग का इशू है कस्टमर कंसर्न के गाड़ी को मैं ऑफ़ करके जो है 1 घंटा 2 घंटा गाड़ी खड़ी रहे या सुबह के वक्त जो है स्टार्टिंग का इशू आ रहा है। तो एहतियातन इसका वॉल कवर रिमूव करके इसके टेपट हमने चेक कर लिए और अभी स्पार्क प्लग खोल के अभी देखते हैं क्या कंडीशन आ रहा है इसका। क्रैंकिंग करेंगे अभी। तो पानी का भी इशू है कम होने का और स्टार्टिंग ट्रबल है। ये आप देख सकते हैं 3 नंबर सिलेंडर में काफ़ी करके कंबस्शन चेंबर में पानी आ रहा है और हेड गैसकेट फेलियर का इशू है। हेड गैसकेट इसका ख़राब है, ये आप देख सकते हैं क्रैंकिंग कर रहे हैं, काफ़ी करके पानी फेंक रहा है 3 नंबर सिलेंडर में। चेंबर में जो है कंबस्शन चेंबर में पानी आ रहा है, गैसकेट का इशू है। तो सीधे सीधे जो है हम इसके गैसकेट का काम करेंगे, इसको चेंज करेंगे। और ऑटो से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आपसे गुजारिश है लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। ये आप देख सकते हैं काफ़ी पानी आ रहा है अंदर कंबस्शन चेंबर में। तो गैसकेट फेलियर हो जाए, कट जाए अंदर से